So let's start with the section 16 of the Limitation Act. Very important for your prelims and also very important for your mains. Write down it. And this is basically, I can say, very important for your mains. I am repeating it, very important for your mains. And this is the question for you. This is the question: which of the following sections of the Limitation Act deals with the effect of death on or before the accrual of right to sue? Effect of death ko, which sections deals with the effect of death? And this is section 16. So this is the form of your prelims question. Aise headings se question aaya hua hai yahan se. And again saying, please isko aap log jitna zyada achhi tarah yaad karenge utna aapke fayde mein hai isme. Kar lenge? Next please. Now I go to the BARE Act language of this. This is the 16 clause 1. What is this? Where a person, try to understand the language, thodi si English ka bhi kamaal hai yahan par, thoda dhyan rakhna. Where a person who would, if he were living, jahan par ek aisa vyakti जो कि यदि जीवित होता, इफ ही वर लिविंग, जीवित होता, हैव ए राइट टू इंस्टीट्यूट ए सूट और मेक एन एप्लीकेशन. दिस दीज आर द टू पॉइंट्स, सूट और एप्लीकेशन. प्लीज हाईलाइट दीज वर्ड्स. सेक्शन 16 इज एप्लीकेबल इन केस ऑफ सूट और एप्लीकेशन. इट मींस द वर्ड अपील इज नॉट हेयर. इट मींस दिस सेक्शन इज नॉट एप्लीकेबल इन केस ऑफ अपील्स. The second question in prelims, ठीक है? Section 16 is not applicable in case of appeals. आगे बात समझ में? Where a person who would, if he were living, have a right to institute a suit or make an application, dies before the right accrues. ये line है, फिर आपको dies before the right accrues, ठीक है? Or where a right to institute a suit or make an application accrues only on the death of a person. क्या right to institute a suit or make an application accrues only on the death of a person? तब क्या होगा? इसको समझने के लिए एक मिनट ये देख लीजिए. The period of limitation shall be computed from the time when there is a legal representative of the deceased capable of instituting such suit for making such application. So this is the bare act reading of the section 16. To understand it in a better way, you please go to this slide now. This is, try to understand this. Where a person dies, aise samajhiye, before the right accrues to him. Ek vyakti ki death ho jati hai. Kab hoti hai death? When dies before the right accrues. Kaun sa right? Right to institute a suit or make an application. The person dies. Kab? The person dies before the right accrues. Isse pehle usko right accrue hota, usko right iske andar vested hota, usse pehle uski death ho jati hai. Kaun sa vyakti hai? Hai na? If he were living, अगर वो जीवित होता तो क्या होता? He would have a right to institute or make an application. आप बात समझ गए? अगर वो जीवित होता तो उस व्यक्ति के पास right to institute the suit होता या right to make an application होता. But such person dies before the right accrues. आगे बात समझ में? This is the, ये इस लैंग्वेज में था आपके सामने है. Where a person who would, है ना, if he were living, have a right to institute a suit or make an application, dies before the right accrues. ये तीन लाइन आपको समझ में आ गई तो please raise hand. देखिए इसको ऐसे पढ़िए. Where a person, ऐसे समझो, देखो भी इसको break करके समझा रहा हूं मैं. Where a person, जब कोई व्यक्ति dies, मर जाता है, सही है? कौन सा, कब मर जाता है? Before the right accrues to him. जब उस, इससे पहले कि उसको राइट कौन सा, राइट टू इंस्टीट्यूट ए सूट और मेक एन एप्लीकेशन. सपोज कीजिए कि एक व्यक्ति ने आपको 10 लाख रुपए लोन के दे दिए, है ना, और आपसे कहा था कि आपको एक महीने के लिए देने हैं, बस ये एक महीने के लिए देने, एक तारीख को दिए, 30 आपको 30 अप्रैल को वापस करने थे आपने, तो 30 अप्रैल को आपने वापस
नहीं किए, मान लीजिए 29 अप्रैल को उस व्यक्ति की डेथ हो गई, समझ रहे हैं, अभी 30 तारीख को उसको राइट टू फाइल द सूट टू मेक एन टू इंस्टीट्यूट सूट एक्रू हो जाता। अगर वो व्यक्ति जीवित होता तो उसके पास वो राइट होता आपको सू करने का। आर यू गेटिंग दिस पॉइंट? ही डाइज, अगर इफ ही वर लिविंग, यदि वह व्यक्ति जीवित होता देन ही वुड हैव ए राइट टू मेक ए इंस्टीट्यूट और मेक एन एप्लीकेशन। अगर वो 30 तारीख को जीवित होता तो 30 तारीख को अगर पास से वापिस नहीं दे रहे हैं, कॉज ऑफ एक्शन राइज हो गया, इसके मतलब ही वुड बी हैविंग राइट टू मेक ए सूट टू इंस्टीट्यूट ए सूट अगेंस्ट यू। सच में आता कि नहीं? सच पर्सन डाइज। अब ये बात समझ में आ गई तो रेज हैंड अप एवरी वन। ठीक है, नाउ सेकेंड सिचुएशन क्या है? वेयर ए राइट टू इंस्टीट्यूट ए सूट और मेक एन एप्लीकेशन एक्रूज ओनली ऑन द डेथ ऑफ द पर्सन। एक है सिचुएशन कौन सी? बिफोर की। दिस इज दो सिचुएशन हो गई पहले में। एक है डाइज बिफोर द राइट एक्रूज, 29 तारीख को डेथ हो गई। एक है एक्रूज ओनली ऑन द डेथ ऑफ द पर्सन, वेयर ए राइट टू इंस्टीट्यूट ए सूट और मेक एन एप्लीकेशन एक्रूज ओनली ऑन द डेथ ऑफ द पर्सन। इसकी हेडिंग से चल जाएगा पता आपको, सेक्शन 16 की, इफेक्ट ऑफ डेथ ऑन और बिफोर। डेथ कब हो रही है? डेथ ऑन और बिफोर द एक्रूअल ऑफ राइट, यानी कि 30 तारीख को डेथ हो जाए। समझ में बात आपको? या उस व्यक्ति की डेथ या तो बिफोर एक्रूअल टू राइट हो गया, या जिस डेट पर उसको राइट टू हो रहा उस डेट पर उसको डेथ हो जाए उसकी। तो डेथ मस्ट हैपन बिफोर ऑन और बिफोर द राइट एक्रूअल ऑफ द राइट। बात समझ में आ गई? आ गई? रेज हैंड प्लीज। समझ में आ गई? क्योंकि टेक्निकल एप होती है, समझना पड़ेगा इसको। तो ये आप लोग अगर ब्रेक करके पढ़ेंगे तो आपको आसानी हो जाएगी। सही है? तो दिस इज, ये समझ गए आप लोग, वेयर ए पर्सन, कौन सा व्यक्ति, इफ ही वर लिविंग, यदि वो व्यक्ति जीवित होता देन ही वुड हैव ए राइट टू इंस्टीट्यूट सूट और मेक एन एप्लीकेशन। सही है? उसको ये राइट मिलता है, ही विल बी हैविंग राइट टू इंस्टीट्यूट सूट और मेक एन एप्लीकेशन। ही डाइज, सच ए पर्सन डाइज बिफोर राइट एक्रूज। आई होप इट इज। नाउ सेकेंड क्या था? वेयर ए राइट टू इंस्टीट्यूट ए सूट और मेक एन एप्लीकेशन एक्रूज ओनली ऑन द डेथ ऑफ द पर्सन। क्या मतलब? राइट टू इंस्टीट्यूट ए सूट और मेक एन एप्लीकेशन कब? इट एक्रूज ओनली ऑन द डेथ ऑफ द पर्सन। तो दीज आर टू डिफरेंट सिचुएशंस डीलिंग विद 16(1). राइट नाउ वी आर डिस्कसिंग ओनली 16(1) का पहला पार्ट है ना? वेयर ए पर्सन वुड इफ ही वर लिविंग हैव ए राइट टू इंस्टीट्यूट ए सूट और मेक एन एप्लीकेशन डाइज बिफोर द राइट एक्रूज, और वेयर ए राइट टू इंस्टीट्यूट ए सूट और मेक एन एप्लीकेशन एक्रूज ओनली ऑन द डेथ ऑफ ए पर्सन। मेरे ख्याल एनफ रिपीटेशन हो गया, आगे बढ़े हम। ठीक, दिस इज, ये कंपाइल करके देख सकते हैं आप, ये दिस इज वेयर ए पर्सन, कौन से व्यक्ति, इफ ही वर लिविंग, यदि वो जीवित होता, हु वुड हैव ए राइट टू इंस्टीट्यूट ए सूट और मेक एन एप्लीकेशन। ही डाइज बिफोर द राइट एक्रूज और राइट दिस राइट राइट टू इंस्टीट्यूट ए सूट एक्रूज ओनली ऑन द डेथ ऑफ द पर्सन। मेरे ख्याल से अब तो बहुत बढ़िया हो गया आपके लिए, दोनों बातें आ गई इसमें, इस स्लाइड में दोनों बातें आ गई, या तो उसकी डेथ बिफोर एक्रूअल ऑफ द हो रही है, या एक्रूज ऑन द डेथ एक्रूअल हो रहा है, सेम डे हो रहा है। यू गॉट इट? देन पीरियड ऑफ लिमिटेशन शैल बी कंप्यूटेड फ्रॉम द टाइम, इन दैट केस पीरियड ऑफ लिमिटेशन शैल बी कंप्यूटेड फ्रॉम द टाइम when there is a legal representative of the deceased. It means if there is no legal representative then time will not start running, limitation period will not start running. The period of limitation shall be computed from the time when there is a legal representative of the deceased. And jo khas baat hai, please highlight this word, capable of instituting such suit or making such application. तो देर आर टू थिंग्स। पहली बात, अगर वो कंडीशन सेटिस्फाइड है, डेथ हो गई है ऑन और बिफोर द एक्रूअल ऑफ राइट टू इंस्टीट्यूट ए सूट और मेक एन एप्लीकेशन,
in that case limitation period will not start running. Okay, it will start only when there is a legal representative of the deceased. Aur khas baat kya hai, not only the legal representative but he must also be the capable of instituting such suit or making application. Suppose if there is a legal representative but he is not capable, again time limitation, period of limitation shall not be computed. It will not start running. The period of limitation shall be computed only when he is capable of instituting the suit. So there are two requirements basically. First of all, there must be a legal representative, and second, he must be capable of instituting such suit. Now in this case, when can you say he is capable of instituting such a suit? It means that he is not subjected to any legal disability as per section 6. Please go to have a reference to section 6. Section 6 mein there are three legal disabilities: minority, lunacy or insanity. Hai na? Idiocy. This is section 6. I show you for reference. This is section 6. If a person is a minor, insane or an idiot. Insane, minor, insane or an idiot, these persons are not considered capable of instituting a suit. So if you read it like this, suppose a person dies leaving a minor son, in that case he has a legal representative but that son is not still capable of instituting the suit. Are you getting this point? So ये आपको देखना पड़ेगा इसमें कि जो प्रीलिम्स में भी आपसे पूछेंगे, मेंस में पूछेंगे, ये टेक्निकलिटी ये यही है कि ही मस्ट बी कैपेबल, ये ध्यान रखना आप लोग ये. और जो डेथ का टाइम है वो दैट इज व्हाट, बिफोर ऑन और बिफोर देयर, कर लेंगे आप ठीक बढ़िया. देखिए, सो दिस इज द पीरियड ऑफ लिमिटेशन शैल बी कंप्यूटेड कहाँ से, फ्रॉम द टाइम व्हेन देयर इज ए लीगल रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द डिसीज्ड capable of instituting such suit or making such application. हो जाएगा, कर लेंगे आप लोग. Now please my request, humble request with folded hand is this, please learn 16-1 verbatim. 16-1 को verbatim याद करने हैं आप लोगों ने. क्यों याद करना है? Because this is very important for your mains. इसमें आप फिर एक भी phrase छोड़ देंगे अगर आपने अपनी language को incorporate करने की कोशिश की, तो there are chances that you may leave few words. एवरी वर्ड इज इंपॉर्टेंट हेयर. लीगल रिप्रेजेंटेटिव लिख दिया लेकिन कैपेबल छोड़ दिया, यू कैन मिस. अगर डेथ बिफोर वाला लिख दिया, ओन वाला पार्ट नहीं लिखा, देन यू विल बी मिसिंग समथिंग. तो इन सच केसेस वैन द सेक्शन इज सो ड्राफ्टेड सो नाइसली एंड सो प्रिसाइसली ड्राफ्टेड दैट यू कैन नॉट अफोर्ड टू लीव इवन ए सिंगल फ्रेज, then it is advisable that you should learn that section verbatim. So that will help you and it's not difficult. Only what will happen, if you want to study in your way, it will take 5 minutes or 10 minutes. In my own way, it will take 20 to 30 minutes per section. But after 30 minutes, the level of perfection aapka hoga, wo bahut bada hoga. Sab usse antar kijiye jo kuch log 5-5 saal tak padhai kar rahe hain. आपका स्पैन ऑफ टाइम एक साल से ऊपर नहीं लगेगा अगर इस तरीके से पढ़ लेंगे तो. अभी तो अल्टीमेटली यू विल विनर. अभी के 5 मिनट या 30 मिनट में देखिए कि राइट नाउ आई कुड हैव फिनिश्ड इन 5 मिनट्स, नाउ इट्स टेकिंग 30 मिनट्स. तो आप कहीं और से टाइम बचाइए, बट सेव योर टाइम फ्रॉम एनी अदर साइड, बट गिव इन्वेस्ट योर टाइम हेयर इटसेल्फ. तो आई थिंक 16-1 इज कम्प्लीट फॉर यू नाउ, कर लेंगे आप लोग. नाउ 16-2 इज टू बी लर्न एंड अंडरस्टूड इन द सेम एनालॉजी. Here it was the case of plaintiff. In case of 16-2, it is the defendant. Otherwise, everything is same. 16-2. Where a person against whom, so these are the crucial words, against whom, jiske virudh, if he were living a right to institute a suit or make an application, would have accrued. Dies before the right accrues. Okay, so please see this. ये slide आपको फिर वैसे की वैसी है.
वेयर ए पर्सन, किसकी बात कर रहे हैं हम लोग, डिफेंडेंट की, इफ ही वर लिविंग, यदि वो जीवित होता, अगेंस्ट हुम ए राइट टू इंस्टीट्यूट ए सूट और मेक एन एप्लीकेशन हैव एक्रूड. सो इन माई एग्जाम्पल वॉट आई हैव सेड कि अगर मैंने किसी व्यक्ति को 10 लाख रुपए लोन के लिए दे दिए एंड डे ऑफ रिपेमेंट इज फिक्स्ड नाउ कि उस डेट को आप मेरा लोन वापस कर दोगे और उससे पहले उसकी डेथ हो जाती है. मान लीजिए 1 अप्रैल को मैंने लोन दिया और 30 अप्रैल इज द डे ऑफ रीपेमेंट. सही है. सपोज व्हाट इज द डेट ऑफ लोन, डेट लोन वाज डिसबर्स्ड ऑन 1st of April, इट वाज टू बी रिपेड बाय 30 अप्रैल. सो नाउ इन दिस केस इफ ही डजंट पे ऑन 30 अप्रैल, यदि वो 30 अप्रैल को पेमेंट नहीं करता है, देन कॉज ऑफ एक्शन वुड अराइज ऑन 30 अप्रैल. बिफोर दैट आई कैन नॉट ब्रिंग सूट बिकॉज कॉज ऑफ एक्शन विल अराइज ओनली व्हेन ही फेल्ड टू रिपेमेंट. है कि नहीं है. सो 30 अप्रैल इज द क्रूशियल डे. नाउ आई एम अलाइव, आई एम हैविंग राइट टू मेक ए सूट इन दिस केस, बट द पर्सन हु हैव टेकन लोन फ्रॉम मी, जिस व्यक्ति ने मुझसे लोन लिया था, वो व्यक्ति मर जाता है. तो अब मैं क्या करूं, मैं किसके खिलाफ सूट लेकर आऊंगा. नाउ समझ रहे हैं बात, या वो व्यक्ति 30 से पहले यानी कि 29 को मर जाए, या वो ऑन द डे ऑफ कॉज ऑफ एक्शन 30th अप्रैल को मर जाए वो. इन दैट केस तो सेम थिंग जैसे हम लोगों ने 16(1) को पढ़ा है, वैसे ही हम लोगों को 16(2) को समझना है. अदरवाइज एवरीथिंग इज सेम. इन दैट 16(1) इट वॉज द केस ऑफ प्लेंटिफ हु वॉज हैविंग राइट टू इंस्टीट्यूट सूट, जिसको सूट लाना था. 16(2) इज वॉन्ट, जिसके विरुद्ध सूट लाना है. बस दिस इज द ओनली डिफरेंस. देन नेक्स्ट, और वेयर ए राइट टू इंस्टीट्यूट सूट और मेक एन एप्लीकेशन अगेंस्ट एनी पर्सन एक्रूज ऑन द डेथ ऑफ सच पर्सन. कर लेंगे इसको आप ऐसे देख लीजिए, दोनों ही बातें हो गई. डाइज बिफोर द राइट एक्रूज और राइट, सच राइट एक्रूज ऑन द डेथ ऑफ सच पर्सन. ठीक है. देखिए ये कौन सा व्यक्ति है, वेर ए पर्सन इफ ही वर लिविंग अगेंस्ट होम, बस ये वर्ड क्रूशियल है, अगेंस्ट होम राइट टू इंस्टीट्यूट सूट और मेक एन एप्लीकेशन वुड हैव अक्रूड, यदि वह व्यक्ति जीवित होता तो उसके विरुद्ध वाद दायर करने का या एप्लीकेशन फाइल करने का राइट मिल गया होता, उसके खिलाफ मिल गया होता. सी राइट टू इंस्टीट्यूट ए सूट और मेक एन एप्लीकेशन वुड हैव अक्रूड अगेंस्ट सच पर्सन, कब, if he were living, but unfortunately he dies before the right accrues, or he dies only when the right, such right accrues. So this is the case of death on or before the accrual of right. 16(1) is dealing with the death of plaintiff as well as the death of the defendant as well. 16(1) is dealing with the death of plaintiff, 16(2) is dealing with the death of defendant. I hope it is very much clear to you now. Now, in that case, the period of limitation shall be computed from the time when there is a legal representative of the deceased against whom the plaintiff may institute such suit or make an application. So, same thing. Kar lenge ab. So, this is the question for you. इन विच द फॉलोइंग केसेज पीरियड लिमिटेशन शैल बी कंप्यूटेड, दिस इज पूरा का पूरा जो डायरेक्ट लैंग्वेज है उस पर क्वेश्चन आया हुआ है पूरा, 1 और 2 को मिला करके. कर लेंगे आप ये लोग भी. नाउ यू कम टू 16(3). नथिंग इन दिस सबसेक्शन 1 और सबसेक्शन 2 अप्लाइज टू सूट्स. दिस ये आपका एक्सेप्शन मान लीजिए, ये स्कोप सेक्शन 16(3) क्लॉज 3 इज डीलिंग विद द स्कोप. स्कोप मीन्स कितना इसका विस्तार है, कहाँ कहाँ पर ये अप्लाई होगा, कहाँ पर अप्लाई नहीं होगा. तो ये 3 चीज़ें हैं, राइट टू एनफोर्स, राइट्स ऑफ प्रीएम्पशन, टू सूट फॉर द पजेशन ऑफ इमोबल प्रॉपर्टी एंड ऑफ ए हेरिटरी ऑफिस. इन पर अप्लाई 16(1) एंड 16(2) पर, जो 16(1) है और 16(2) है, इन केसेस में अप्लाई नहीं होंगे. जैसे इसको ऐसे देख सकते हैं आप, ये सबसेक्शन 1 एंड सबसेक्शन 2, ओके, does not apply to suits what, to enforce rights of preemption. एक बात, और suits for possession of what, if the suit is for possession of immovable property or if the suit is for the possession of hereditary office. इन तीन केसेस में
16(1) एंड 16(2) अप्लाई नहीं होंगे एंड दिस इज द क्वेश्चन दिस इज फॉर दिस प्रोविजंस कंटेंट इन सेक्शन 16 ऑफ लिमिटेशन एक्ट आर नॉट एप्लीकेबल टू ऐसे क्वेश्चन आते हैं आ चुके हैं सूट्स टू एनफोर्स राइट्स ऑफ प्रीएम्पशन सूट्स फॉर द पोजेशन ऑफ इवल प्रॉपर्टी और द हेडरी ऑफिस एंड बोथ ए एंड बी जैसे ये केस आप देखिए इफेक्ट ऑफ डेथ ऑन और बिफोर द एक्रूअल ऑफ राइट टू सू सही है जब ये क्या करती है एक्सटेंड्स द राइट टू सू मैं इस पर अभी वो डील कर लेते हैं क्वेश्चन दिखा रहा हूँ कैसे कैसे आपके दिस इज अगेन प्रोविजंस कंटेंट इन सेक्शन 16 आर नॉट एप्लीकेबल टू सूट्स टू एनफोर्स राइट्स ऑफ प्रीएम्पशन पजेशन फॉर म्यूचुअल प्रॉपर्टी हेडरी ऑफिस अगेन आ गया अगर आपने डायरेक्ट लैंग्वेज ढंग से पढ़ लिया समझ लिया सारे क्वेश्चन प्रीलिम्स के यहीं से हो रहे हैं आपके इन विच ऑफ सेक्शन इफेक्ट ऑफ डेथ बिफोर एक्रूअल ऑफ राइट टू सू इज प्रोवाइडेड सेक्शन 16 तो जो हमने पढ़ा ऑल क्वेश्चंस और ये जो क्वेश्चन मैंने दिखाए हैं आपको दीज आर द समरी ऑफ क्वेश्चंस आज एवरीवेयर कहीं पर भी हो डीजीएस हो यहां पर हो ये सारे क्वेश्चन यहीं से पूछे गए हैं बस कर लेंगे आप नाउ कुछ चीजें डिटेल में जो समझ नहीं है आपको छोटी मोटी चीज पढ़ रहे हैं प्लीज दे दिस सेक्शन 16 का व्हाट इज द बेसिक प्रिंसिपल इन दिस सेक्शन अडॉप्ट्स जनरल प्रिंसिपल दैट अनलेस देयर इज ए कंप्लीटेड कॉज ऑफ एक्शन लिमिटेशन कैन नॉट रन और यहीं से क्वेश्चन आता है इस फ्रेज को अच्छी तरह हाईलाइट कर लीजिए अपने नोट्स में याद कर लीजिए कंप्लीटेड कॉज ऑफ एक्शन अनलेस देयर इज ए कंप्लीटेड कॉज ऑफ एक्शन लिमिटेशन कैन नॉट रन मीन्स वॉट अनलेस देयर इज ए पर्सन हु कैन सू एंड ए पर्सन हु कैन बी सूड जब तक ऐसा व्यक्ति ना हो कि जो सू कर सकता है या सू हो सकता है तब तक देयर कैन नॉट बी कंप्लीट कॉज ऑफ एक्शन तो 16(1) की जो रिक्वायरमेंट सेक्शन 16 रिक्वायरमेंट है कि फॉर द रनिंग ऑफ लिमिटेशन पीरियड देयर मस्ट बी कंप्लीट कॉज ऑफ एक्शन जब तक वही व्यक्ति नहीं है जिसको सू किया जा सकता है जब तक वही व्यक्ति नहीं है जिसको सू करने का राइट है तो हाउ कैन द पीरियड ऑफ लिमिटेशन रन दिस इज द बेसिक थिंग सो ये रही आपके लिए समझने के लिए जनरल प्रिंसिपल व्हाट इज द जनरल प्रिंसिपल जनरल प्रिंसिपल पर किसी भी सेक्शन के क्वेश्चंस प्रीलिम्स में पूछे जाते हैं मेंस में आपको लिखना पड़ेगा इफ देयर डिस्कस द व्हाट कैन बी द क्वेश्चन मेंस डिस्कस द इफेक्ट ऑफ डेथ ऑन द पीरियड ऑफ लिमिटेशन देन यू विल हैव टू राइट दैट सेक्शन 16 डील्स विद द इफेक्ट ऑफ डेथ अकॉर्डिंग टू दिस सेक्शन दिस इज दिस दिस सेक्शन इज बेस्ड ऑन द जनरल प्रिंसिपल दैट दिस इज दिस करके समझे आपने आपने तो ये लाइनें काम कम की बातें लिखी मैंने केवल आपके लिए व्हाट इज दिस कि अगर कॉज ऑफ एक्शन कंप्लीट नहीं है देन लिमिटेशन कैन नॉट रन इफ द कॉज ऑफ एक्शन इज नॉट कंप्लीटेड देन दिस इज लिमिटेशन पीरियड कैन नॉट रन बस ये इफ द पर्सन हु कैन नॉट सू और ए पर्सन हु कैन बी सूड ये नहीं है डज एग्जिस्ट नहीं करता है देन कॉज ऑफ एक्शन इज नॉट कंप्लीटेड When there is a person who can sue or who can be sued does not exist, अस्तित्व में ही नहीं है then this is cause of action is not complete and when the cause of action is not complete limitation cannot run, सही है In other words limitation cannot run unless there is a person who can sue or who can be sued. अगर ये व्यक्ति नहीं है who can sue or who can be sued then limitation period cannot run. बहुत बेसिक बात है इसमें बस ये लेकिन खास बात ये है इसमें जो मैं आपको पढ़ा चुका कि जो वर्ड्स आए हैं ए पर्सन कैपेबल ऑफ इंस्टीट्यूटिंग सच सूट कैपेबल ऑफ इंस्टीट्यूटिंग इसको आप लोगों ने इंटरप्रेट करना ही पड़ेगा इन दिस मींस ए पर्सन नॉट अंडर सच डिसेबिलिटीज एज आर मेंशन इन सेक्शन 6 सेक्शन 6 में जो डिसेबिलिटीज है माइनर इडियोसी एंड दिस इज माइनर इंसेनिटी और इडियोसी सेक्शन 6 तो कैपेबल ये जो वर्ड है फिर कैपेबल ऑफ सुइंग इसको आप ऐसे कह सकते हैं इट इज इक्वल टू व्हाट नॉट अंडर लीगल डिसेबिलिटी टू सो इफ ही इज अंडर डिसेबिलिटी टू सो इट मींस सेक्शन 16 विल बी एप्लीकेबल इन दिस केस कर लेंगे आप लोग अब ठीक है जी मियर वही बात आगे रिपीट कर रहा हूं Does the mere existence of a legal representative of the deceased is not sufficient for the purpose of section 16? केवल मृतक का अगर legal representative है वो important नहीं है उसका capable होना जरूरी है सही है
अब कहाँ कहाँ पर एप्लीकेबल नहीं है, आप देख चुके हैं पहले भी, राइट टू प्रीएम्पशन पर, पजेशन ऑफ म्यूनिसिपल प्रॉपर्टी, पजेशन ऑफ हेरिटरी ऑफिस में नहीं है, एंड दिस सेक्शन डज नॉट अप्लाई टू अपील्स ऑल्सो, अपील ऑल्सो, बिकॉज कहाँ पर है, दिस इज वॉट राइट टू इंस्टीट्यूट ए सूट और मेक एन एप्लीकेशन, दिस सेक्शन अप्लाइज टू सूट्स एज वेल एज एप्लीकेशन बट नॉट द, तो यहाँ से प्रीलिम्स में क्वेश्चन कई बार पूछा जाएगा आपसे, एंड दिस कैन बी द डिस्कस द स्कोप, डिस्कस द स्कोप ऑफ सेक्शन 16, इट कैन बी क्वेश्चन इन योर मीन्स, देन यू विल हैव टू अप्लाई कि वेयर सेक्शन 16 डज नॉट अप्लाई, वेयर इट अप्लाइज एंड ऑन वॉट कंडीशन इट अप्लाई, इफेक्ट ऑफ डेथ में क्या होगा, कर लेंगे। सो सूट्स एंड एप्लीकेशंस पर अप्लाई होगा, अपील्स पर अप्लाई नहीं होगा। बार बार रिपीट क्यों दिखा रहा हूं इसको, क्योंकि यहां से आप क्वेश्चन गलत करके आएंगे, संभावनाएं हैं पूरे के पूरे लिमिटेशन एक्ट में, यही एक गोरख धंधा है कि ये सूट पर अप्लाई होगा, एप्लीकेशन पर होगा, अपील पर होगा, इतना मिक्सचर है, देयर इज नो लॉजिक अनलेस यू रिमेंबर इट, कोई ऐसा है नहीं कि एक कोई लॉजिक लगा के याद कर लो इसको आप, यू विल हैव टू मेक योर ओन नोट्स रिगार्डिंग दैट विच सेक्शन इज अप्लाई एप्लीकेबल ओनली फॉर अपील्स, सेक्शन 5 में है अपील्स, ठीक है, कर लेंगे। तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपको ये है कि सेक्शन 16 इज नॉट एप्लीकेबल टू केसेस वेयर डेथ अकर्स आफ्टर राइट टू सू अक्रूज, सेक्शन 16 की हेडिंग में ही लिखा हुआ बात ये, सेक्शन 16 की हेडिंग में क्या है, दिस इज इफेक्ट ऑफ डेथ ऑन और बिफोर द अक्रूअल ऑफ राइट टू डाई, सेक्शन 16 अप्लाई तभी होगा जब राइट टू सू एक्रू होता है, कब, बिफोर, सॉरी डेथ हो जाए ऑन और बिफोर द राइट, अगर आफ्टर होगा तब क्या होगा, इसको समझने की जरूरत है, देखिए गो फॉर सेक्शन 9, सेक्शन 9 देखिए आप लोग एक बार, सेक्शन 9 कॉन्टिन्यूस रनिंग ऑफ टाइम, वेयर वंस टाइम हैज बिगन टू रन, नो सब्सिक्वेंट डिसेबिलिटी और इनेबिलिटी टू इंस्टीट्यूट सूट और मेक एन एप्लीकेशन स्टॉप सेट, सेक्शन 9 को हम लोग वो डिटेल में पढ़ चुके हैं, सेक्शन 9 क्या कहता है कि एक बार टाइम हैज बिगन टू रन, एक बार लिमिटेशन पीरियड की कैलकुलेशन शुरू हो गई, देन कोई सब्सिक्वेंट डिसेबिलिटी और इनेबिलिटी विल नॉट स्टॉप इट। नाउ इन दिस केस इफ द डेथ हैपन्स आफ्टर द अक्रूवल ऑफ राइट, इट मीन्स वॉट, टाइम हैड स्टार्टेड टू रन, वेयर द कॉज ऑफ एक्शन हैज अक्रूड टू और अगेंस्ट द पर्सन ड्यूरिंग हिज लाइफ टाइम, जब वो जीवित था, मान लीजिए हमने जो एग्जांपल डिस्कस कर रहे हैं कि 30 अप्रैल को उसे पैसे वापस करने थे, जिस व्यक्ति ने पैसे लेने हैं, द पर्सन हु इज एंटाइटल्ड टू रिकवर, इफ ही डाइज ऑन फर्स्ट मे, इट मींस व्हाट, ऑलरेडी टाइम हैज स्टार्टेड रनिंग, नाउ सेक्शन 16 विल नॉट बी एप्लीकेबल इन दैट केस, he must die either before 30 April or on 30 April. If he dies subsequently, then section 16 will not be applicable. And this is the technical issue during your objective exam, prelims exam. You must be very careful in the language part. कि exactly death, when this death is happening, the incident of death is taking place whether on or before or after the accrual. तो टाइमिंग्स ऑफ डेथ आर वेरी इंपॉर्टेंट इन दिस, सेक्शन 16 इज नॉट एप्लीकेबल टू केसेस वेयर डेथ अकर्स आफ्टर राइट टू सेक, कर लेंगे आप, प्लीज रेज हैंड अगर यहां तक बात समझ में आ गई तो, ठीक। सही, सेक्शन 16 में वन ऑफ द इंटरेस्टिंग फैक्ट टू बी नोटेड इज व्हाट, प्लीज सी द लैंग्वेज ऑफ 16.1, दिस इज 16.1, the period of limitation shall be computed from the time when there is a legal representative of the deceased capable of instituting such suit or making such application, the words phrase capable of instituting such suit, it means that there must be a legal representative of plaintiff and he should be capable of instituting such suit, तो कैपेबिलिटी
It means absence of any legal disability will be seen in case of plaintiff. Are you getting this point? In case of plaintiff, if the plaintiff dies as per section 16, yani ki on or before, then time will not run against unless there is a legal representative of the deceased, and he must be capable also. Now go to section 16.2. See the language of this. Period of limitation shall be computed from the time when there is a legal representative of the deceased against whom the plaintiff may institute such a suit or making such an application. Mujhe to dikh nahi raha capable of ye to kahin hai nahi kahin. It means if there is a minor son of the defendant, capability of ye jo line hai, I hope you are appreciating this, capable of instituting. तो कैपेबिलिटी यानी कि एब्सेंस ऑफ लीगल डिसेबिलिटी विल बी सीन ओनली इन केस ऑफ प्लेंटिफ एंड नॉट इन केस ऑफ डिफेंडेंट. सेक्शन 6 जब पढ़ा था तभी हमने डिस्कस किया था ये दिस प्लेंटिफ के केस, बिकॉज ही इज ब्रिंगिंग द सूट, ही नीड नॉट टू वेट कि व्हेन द डिफेंडेंट विल बी कैपेबल टू डिफेंड. प्लेंटिफ नीड नॉट टू वेट कि भाई ये बेटा पहले इसका बड़ा हो जाए तब सूट. ही इज नॉट इन सच काइंड ऑफ legal obligation anything. Are you getting this point? समझ रहे हो बात ये? Suppose कीजिए मैंने किसी व्यक्ति को 10 लाख रुपए दिए, 30 अप्रैल को उसने वापस करने थे, नहीं दिए और वो मर गया उससे पहले, लेकिन उसका वो छोड़कर गया है 5 साल का बच्चा 6 साल का बच्चा, है ना, जो कि माइनर है. तो मेरे लिए तो टाइम विल स्टार्ट रनिंग नाउ, आई विल हैव टू इंस्टीट्यूट अ सूट विद इन टाइम पीरियड नाउ. I will not have to wait कि उसका बेटा पहले कब 18 साल का होगा. No, समझ रहे हैं बात ये? It is capability of this is required only in case of plaintiff, not in case of defendant. And now this is the difference. And please, जब objective आप करेंगे तो उसको appreciate करना. This is what 16.2 में requirement क्या है? There when there is a legal representative of the deceased defendant है ये. The limitation period of limitation shall be computed from the time when there is a legal representative. Section 6 में भी यही बात थी. कौन सा पर्सन था? Section 6, where a person entitled to institute a suit or make an application, he is the plaintiff. Section 6 is dealing with the legal disability of the plaintiff. Same thing with the section 7, section 8, these are dealing with the legal disability of the plaintiff, not of the defendant. Yaad rakhenge, nahi rakhenge? Kar lenge? Now ji, thank you.